हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे नॉर्मल हार्ट साउंड्स की। तो नॉर्मल हार्ट साउंड्स दो तरह की होती हैं, S1 एंड S2। S1 इज ऑल्सो नोन एज लब, LUB लब, एंड S2 इज नोन एज डब, DUB डब। अब S1 कब सुनाई देती है और S2 कब सुनाई देती है? जब ट्राइकस्पिड और मिट्रल वेल्व क्लोज होती है तो जो साउंड क्रिएट होती है उसको कहते हैं लब साउंड, यानी कि S1 साउंड, एंड इट इज लाउडेस्ट एट एपिकल एरिया। और S2 जो सेकंड हार्ट साउंड है, दैट इज डब, DUB डब, वो कब सुनाई देती है? जब पल्मोनिक और आयोटिक वेल्व क्लोज होती है तो जो साउंड क्रिएट होती है उसको कहते हैं डब साउंड, यानी कि सेकंड हार्ट साउंड जो है S2 डब साउंड। और ये सॉफ्ट होती है। S2 इज अ सॉफ्टनर साउंड एंड इट इज हर्ड द बेस्ट ओवर द पल्मोनिक एरिया। थैंक यू।